This is Dr. Pooja here with another video. These are the contents of today's topic, that is protein binding of drug and what are the various kinetics of protein binding and clinical significance of protein binding, and last one is reference. Let's come one by one. What is protein binding of drug? As we know, protein binding, the name indicates that the drug when bind to any protein in the body and may gets released to produce its pharmacological action, its therapeutic action, is known as protein binding. A drug in the body can interact with several tissue components like blood and extravascular tissues which bears proteins inside them. Then the drug may interact and may produce therapeutic response by releasing free drug into there, the like blood and extravascular tissues. Proteins are particularly responsible for such interaction. The phenomena of complex formation with protein are known as protein binding of drug. When a drug may interact with protein already present in the blood and extravascular tissue, that type of phenomena is known as protein binding. The importance of such binding is derived the fact that the bound drug in the body is pharmacokinetically as well as pharmacodynamically inert. When a drug molecule may interact with any protein, then it may change, it may convert into the pharmacologically, therapeutically, biologically inactive form. And then after interaction with the protein, then that protein molecule may regulate the release of the drug according to their need, according to the need of the body's requirement for producing a pharmacological or therapeutic response, right? That's why it may form inert form. These are the binding sites of the protein. The binding of drugs fall into two categories. Number one, binding of drugs to blood components, and number two, binding of drugs to extravascular tissue protein. Number one point, binding of drugs to blood components, it contains plasma protein and blood cells, and binding of drugs to extravascular tissues may contain fats and bones. This is the influence of drug binding disposition and clinical response, how it may work. When drug may bound into the protein, then in the liver it may release into the free drug form, and this free drug may interact with any enzyme and gets metabolized and go to the excretion via biliary secretion. Then this happens into the liver. Then when blood may pass into the blood, then in blood it may joins with the blood components. In blood components, after that it may attach with plasma protein, and then free drug may in irreversible form free drug may generate. This free drug may again move into the excretory organ for the excretion of the drug via helping a carrier, as well as when pharmacological response may produce, then it may move into the kidneys for further distribution. Right, so this is overall the protein binding phenomena, how it may happens. Now, binding of drugs to blood components, how drug may interact with blood components. Number one is plasma protein drug binding. Plasma में present जो protein होता है उसके साथ में जो drug की binding होती है, that is also known as plasma protein drug binding. Okay, following entry into the drug into the systemic circulation, the first thing with which it can interact are blood component like plasma protein and blood cells like hemoglobin, etc. The main interaction of drug in the blood compartment with the plasma protein, which are present in abundant form is and large variety. The binding of drugs to plasma protein is reversible. The order of protein binding is albumin. सबसे पहले albumin में सबसे ज़्यादा binding होती है, then alpha 1 acid glycoprotein में, then lipoproteins में, then globulins में. ये है plasma में present protein की sequencing. इस order में protein से drug की binding होती है. अब आती है बात binding of drugs to human serum albumin. HSA के साथ में students, 59% of drug may abundantly bound and have a molecular weight 65,000. Okay. Both endogenous compounds such as fatty acid, valrhoamine, as well as the drug binds to the HSA.
60% लगभग की ड्रग जो होती है हमारी वो प्लाज्मा, वो ह्यूमन सीरम एल्बुमिन, दैट इज़ नोन एज HSA, ह्यूमन सीरम एल्बुमिन, इसके साथ में बाइंड होती है। और इसमें डिफरेंट बाइंडिंग साइट्स होती है, टोटल 4 साइट्स होती हैं, जो कि ड्रग जितनी फ्रीक्वेंसी से बाइंड होती है उसके नाम से इसको जाना जाता है, दैट इज़ वारफरिन बाइंडिंग साइट, डायजेपम बाइंडिंग साइट, डिजिटॉक्सिन बाइंडिंग साइट एंड लास्ट वन इज टैमोक्सिफिन बाइंडिंग साइट्स। सो ये होता है बाइंडिंग इस तरह से प्लाज्मा प्रोटीन में। सेकंड है हमारा बाइंडिंग ऑफ ड्रग टू अल्फा वन एसिड ग्लाइकोप्रोटीन। अल्फा वन एसिड ग्लाइकोप्रोटीन के साथ में इसका जो मॉलिक्यूलर वेट है वो होता है 44,000 एंड प्लाज्मा कंसंट्रेशन, प्लाज्मा में इसका जो कंसंट्रेशन रेंज है वो है हमारा 0.4 से 0.1% ग्राम। एंड नंबर ऑफ बेसिक ड्रग्स लाइक इमिप्रामीन, लिडोकेन, प्रोपेनोलॉल, क्विनिडीन, दे में इंटरैक्ट विद अल्फा वन एसिड ग्लाइकोप्रोटीन। बाइंडिंग ऑफ ड्रग्स टू लाइकोप्रोटीन, वो ड्रग्स जो लिपिड सॉल्युबल हैं, लिपोफिलिक हैं, उन्हें लाइकोप्रोटीन कवर करता है, लाइकोप्रोटीन में जाकर के वो ड्रग इंटरैक्ट कर जाती है और अपना एक्शन शो करती है फर्दर थेरेपेटिक रिस्पॉन्स के लिए। बाइंडिंग बाय हाइड्रोफोबिक बॉन्ड, इसमें हाइड्रोफोबिक और नॉन कॉम्पिटिटिव बॉन्ड्स होते हैं। इसका मॉलिकुलर वेट होता है लाइकोप्रोटीन का 2 से 34 लैक्स पर डाल्टन। लिपिड कोर कंटेंट्स कंपोज्ड ऑफ इनसाइड ट्राइग्लिसराइड्स एंड आउटसाइड एपोप्रोटीन्स। And these are various types. There are various types of lipoprotein like VLDL, very low density lipoprotein, HDL, high density lipoprotein, low density lipoprotein, and some chylomicrons are there, which are attaching the drug molecule under lipoprotein. Number fourth one is the protein which is present in plasma. That one is binding of drug to globulin. ग्लोबुलिन के साथ में डिफरेंट ग्लोबुलिन आर देयर इन दैट आर फाउंड इन द प्लाज्मा, दैट वन इज अल्फा वन ग्लोबुलिन, अल्फा टू ग्लोबुलिन, बीटा वन ग्लोबुलिन, बीटा टू ग्लोबुलिन एंड लास्ट वन इज गामा ग्लोबुलिन। एंड दीज आर द बाइंडिंग ड्रग्स ऑफ दिस टाइप, दीज ग्लोबुलिन्स। सेकेंड वन इज बाइंडिंग ऑफ ड्रग्स टू ब्लड कंपोनेंट्स। ब्लड कंपोनेंट्स के साथ में ड्रग की जो बाइंडिंग है वो किस तरह से होती है, ब्लड इन द ब्लड 40% ऑफ ब्लड सेल्स ऑफ विच मेजर कंपोनेंट इज RBC, दैट इज 95%। ब्लड में 40% जो ब्लड सेल्स हैं उसमें 95% होता है पार्ट RBC का। ये RBC इज 5 times इन डायमीटर एज एल्ब्यूमिन। ये RBC एल्ब्यूमिन के कंपेयर में 500 times ज़्यादा एक्टिव होती हैं और इसमें जो ड्रग है वो लिपोफिलिक ड्रग की एंट्री ज़्यादा सुटेबल रहती है। और RBCs जो हैं इसके 3 components होते हैं RBC में, हीमोग्लोबिन, कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंड सेल मेम्ब्रेन। हीमोग्लोबिन का मॉलिकुलर वेट होता है 64,500 डाल्टन और इसमें फिनाइटोइन, फिनोबार्बिटॉल एक्सेट्रा, ये सभी हीमोग्लोबिन में अटैच होकर के अपना एक्शन शो करती हैं। और नेक्स्ट है हमारा RBC में कंपोनेंट कार्बोनिक एनहाइड्रेज। ये हमारे कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर्स होते हैं, जो ड्रग्स हैं वो इससे बाइंड करती हैं, लाइक एसिटाइलामाइन, क्लोरथालिडोन एक्सेट्रा। और सम सेल मेम्ब्रेन्स आर देयर विच आर फाउंड इन द RBCs दैट मे इंटरैक्ट विद द इमिप्रामीन, क्लोरप्रोमाजीन आर रिपोर्टेड लाइक दिस। ओके, सो दीज आर द बाइंडिंग ऑफ ड्रग्स टू ब्लड कंपोनेंट्स। सेकंड वन इज बाइंडिंग ऑफ ड्रग्स टू एक्स्ट्रा वेस्कुलर टिश्यूज। दोज ड्रग्स में सम ड्रग्स में इंटरैक्ट विद सम एक्स्ट्रा वेस्कुलर टिश्यू प्रोटीन साइट्स। द इम्पोर्टेंस ऑफ इट, इट मे इंक्रीज द अपरेंट वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। ड्रग के डिस्ट्रीब्यूशन को बढ़ाना ये इसका वर्क है। साथ ही साथ जो एक्स्ट्रा वेस्कुलर टिश्यूज के साथ में जो भी ड्रग इंटरैक्ट करती है वहाँ पे प्रेजेंट जो प्रोटीन है उसके साथ इंटरैक्ट करती है, उससे क्या होता है कि यह वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ता है। और साथ ही साथ जो लोकलाइजेशन ऑफ ड्रग एट स्पेसिफिक साइट इन द बॉडी ये भी इंक्रीज करता है, ड्रग का स्पेसिफिक साइट पर ड्रग का डिपोजिशन इंक्रीज करता है। एंड द फैक्टर्स अफेक्टिंग लिपोफिलिसिटी, दीज आर स्ट्रक्चर एंड फीचर ऑफ ड्रग, परफ्यूजन रेट एंड pH डिफरेंसेस। दीज फैक्टर्स में अफेक्ट द परफ्यूजन एंड लिपोफिलिसिटी ऑफ द ड्रग। बाइंडिंग ऑर्डर क्या है एक्स्ट्रा वेस्कुलर टिश्यूज में, एक्स्ट्रा वेस्कुलर टिश्यू साइट्स ये होती हैं लीवर, किडनी, लंग्स एंड मसल्स। एंड बाइंडिंग ऑर्डर इज दिस, सबसे पहले सबसे ज़्यादा बाइंडिंग होती है ड्रग्स की लीवर के टिश्यूज़ में, लीवर के टिश्यू प्रोटीन के साथ में, देन किडनी के टिश्यू प्रोटीन के साथ में, देन लंग्स के टिश्यू प्रोटीन के साथ में, देन मसल्स के साथ में। ओके, दीज आर द सम बाइंडिंग साइट्स फॉर अकॉर्डिंग टू द एक्स्ट्रा वेस्कुलर टिश्यूज ऑफ द ड्रग। ओके, दीज आर द रिप्रेजेंटेशन ऑफ द सम ड्रग्स इन डिफरेंट ऑर्गन्स लाइक किडनी। इन किडनी रिनल एक्यूमुलेशन टॉक्सिसिटी हो जाता है हैवी मेटल्स जो होते हैं उसके रिजल्ट से। स्किन है क्लोरोक्वीन, फिनोथायाजीन बाइंड्स करते हैं मेलानिन के साथ में। आई में क्लोरोक्वीन, फिनोथायाजीन ये सारे कंपोनेंट्स बाइंड करते हैं। हेयर्स के साथ में क्लोरोक्वीन, फिनोथायाजीन कंपोनेंट्स बाइंड करते हैं।
बोन्स के साथ में, बोन्स में प्रेजेंट जो टिश्यूज़ हैं, बोन्स में प्रेजेंट जो प्रोटीन है, उसके साथ टेट्रासाइक्लिन वगैरह ऐड होकर के वर्क करते हैं फैट्स के साथ में। लिपोफिलिक जितने भी ड्रग्स हैं वो सभी एंड सम पेस्टिसाइड्स आर बर्निंग इनटू द फैट, न्यूक्लिक एसिड, क्लोरोक्विन एंड क्विनरेसिन। ओके, सो दीज आर सम ड्रग्स एंड द बाइंडिंग साइट्स एंड दे मे हैविंग पर्टिकुलर प्रोटीन फॉर बाइंडिंग दिस ड्रग कंटेंट। एंड दीज आर द वेरियस फैक्टर्स अफेक्टिंग द प्रोटीन बाइंडिंग ऑफ ड्रग। नंबर वन इज ड्रग रिलेटेड फैक्टर। ड्रग रिलेटेड फैक्टर कंटेन्स फिजिको केमिकल करेक्टरिस्टिक्स ऑफ ड्रग, कंसनट्रेशन ऑफ ड्रग, एफिनिटी ऑफ ए ड्रग फॉर ए पर्टिकुलर टिश्यू बाइंडिंग साइट। नंबर वन इज फिजिको केमिकल करेक्टरिस्टिक्स। प्रोटीन बाइंडिंग इज डायरेक्टली, एज वी नो, प्रोटीन बाइंडिंग इज डायरेक्टली रिलेटेड टू द लिपोफिलिसिटी ऑफ ड्रग। जितनी लिपोफिलिसिटी अच्छी होगी ड्रग की, प्रोटीन की बाइंडिंग की एफिनिटी उतनी अच्छी होगी। फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स, थेरेप्यूटिक रिस्पॉन्स स्टूडेंट्स उतना ही बेटर होगा। सो दैट्स वाई आवर लिपोफिलिसिटी शुड बी मेंटेन्ड ड्यूरिंग प्रोटीन बाइंडिंग। कंसनट्रेशन ऑफ ड्रग इन द बॉडी, एज वी नो द कंसनट्रेशन अमाउंट ऑफ द ड्रग मे ऑल्सो अफेक्ट द फार्माकोलॉजिकल एंड थेरेप्यूटिक रिस्पॉन्स ऑफ द ड्रग इन टू द बॉडी। इन प्रोटीन बाइंडिंग प्रोटीन बाइंडिंग के केस में भी कंसनट्रेशन ऑफ ड्रग में अफेक्ट करता है। क्यों? क्योंकि जितना कंसनट्रेशन ड्रग का होगा, प्रोटीन बाइंडिंग उतनी अच्छी होगी और ड्रग का जो एक्शन है थेरेप्यूटिक रिस्पॉन्स उतना बेस्ट होगा। एफिनिटी ऑफ ए ड्रग फॉर ए पर्टिकुलर बाइंडिंग कंपोनेंट, किसी भी बाइंडिंग कंपोनेंट में, पर्टिकुलर बाइंडिंग कंपोनेंट के साथ में ड्रग की जो एफिनिटी है वो जितनी बेटर होगी उतना ही ड्रग का एक्शन अच्छा आएगा। जैसे कि कार्डियक मसल्स में डिजॉक्सिन का जो भी एक्शन है वो अच्छा होता है। ओके, सो दीज आर द सम वेरियस फैक्टर्स अफेक्टिंग द प्रोटीन बाइंडिंग ऑफ ड्रग। नंबर टू इज प्रोटीन और टिश्यू रिलेटेड फैक्टर। टिश्यू रिलेटेड फैक्टर्स में बच्चों फिजिको केमिकल करेक्टरिस्टिक्स ऑफ ड्रग जो कि प्रोटीन बाइंडिंग के साथ में होता है उसका क्या एक्शन है। नेक्स्ट वन कंसनट्रेशन ऑफ प्रोटीन बाइंडिंग ऑफ ड्रग, कंसनट्रेशन का क्या इफेक्ट होता है एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू। नंबर थ्री इज ड्रग इंट्रैक्शन। ड्रग इंट्रैक्शन का क्या इफेक्ट होता है, इसमें कॉम्पिटिशन होता है ड्रग और बाइंडिंग साइट्स के साथ में। ड्रग कॉम्पिटिशन हैव बीन टेकन बिटवीन ड्रग एंड फॉर द बाइंडिंग साइट्स, जिसमें कि डिस्प्लेसमेंट होता है ड्रग का और फर्स्ट ड्रग वन का ड्रग टू से डिस्प्लेसमेंट होता है और एक्शन प्रोड्यूस होता है। कंपटीशन बिटवीन द ड्रग एंड नॉर्मल बॉडी कॉन्स्टिट्यूएंट, द फ्री फैटी एसिड्स आर नोन टू इंटरैक्ट विद द नंबर ऑफ ड्रग्स दैट बाइंड्स प्राइमरली टू HSA। द फ्री फैटी एसिड लेवल इंक्रीज इट्स फिजियोलॉजिकल पैथोलॉजिकल कंडीशंस। सम एलोस्टेरिक चेंजेस मे कॉज इन टू द प्रोटीन। एलोस्टेरिक चेंजेस स्टूडेंट्स क्या होता है, इसमें क्या होता है, कुछ ड्रग कंपोनेंट ऐसे होते हैं जो प्रोटीन में उसके स्ट्रक्चर को चेंज कर देते हैं अपने बाइंडिंग की एफिनिटी को इंक्रीज करने के लिए। सो इस तरह के जो चेंजेस ड्रग के थ्रू प्रोटीन में चेंज किए जाते हैं वो हमारे कहलाते हैं एलोस्टेरिक चेंजेस। ओके, द प्रोसेस इन्वॉल्व इन अल्टरेशन ऑफ द प्रोटीन स्ट्रक्चर बाय द ड्रग और इट्स मेटाबोलाइट्स, देयर फॉर मॉडिफाइंग इट्स बाइंडिंग कैपेसिटी, दैट इज नोन एज एलोस्टेरिक चेंजेस। एग्जाम्पल जैसे एस्पिरिन एसिटाइलेट करती है लाइसिन फ्रैक्शन को एल्बुमिन में, देयर बाय मॉडिफाइंग इट्स कैपेसिटी, उसकी कैपेसिटी को NSAIDs के लिए, जैसे कि फिनोथायाजिन की एफिनिटी को बढ़ाने के लिए। सम पेशेंट रिलेटेड फैक्टर्स आर देयर लाइक एज, इंटर सब्जेक्ट वेरिएबिलिटी एक्सेट्रा। एज में न्यूनेट्स जो होते हैं उसमें लो एल्बुमिन कंटेंट होता है जिसकी वजह से फ्री ड्रग ज़्यादा होती है, इसलिए कहा जाता है कि न्यूनेट्स को ड्रग अवॉइड करनी चाहिए। यंग इन्फेंट्स में क्या होता है, रीनल क्लियरेंस ज़्यादा होता है जिसकी वजह से थोड़ा सा हाई डोज लगती है। एल्डरली पेशेंट्स में क्या होता है, लो एल्बुमिन होता है, सो मोर फ्री ड्रग इज अवेलेबल लाइक इन न्यूनेट्स। इंटर सब्जेक्ट वेरिएबिलिटी ड्यू टू जेनेटिक इन्वायरमेंटल फैक्टर्स। इंटर सब्जेक्ट वेरिएबिलिटी में क्या होता है स्टूडेंट्स, पर्सन टू पर्सन वेरी करता है ड्रग का एक्शन। मीन्स ड्रग की जो प्रोटीन बाइंडिंग वो डिपेंड करेगी कि पर्सन की वेरिएबल कंडीशन क्या है, लाइक उसका जेनेटिक स्ट्रक्चर कैसा है और साथ ही साथ उसकी इन्वायरमेंटल कंडीशन कैसी है। ये हमारा इंटर सब्जेक्ट वेरिएबिलिटी कहलाता है। दिस इज ऑल्सो अ पेशेंट रिलेटेड फैक्टर। कम थ्रू द काइनेटिक्स ऑफ प्रोटीन बाइंडिंग ऑफ ड्रग। वेन अ ड्रग may interact with protein molecule then may form PD complex. This type of complex is known as plasma this protein binding. और इसको equilibrium में हम set करने के लिए Ka is equal to PD upon P into D and represented by this formula where P is the concentration of free drug and D is the concentration of free drug, PD is the concentration of protein drug complex, Ka is the association rate constant and KD is the dissociation rate constant. ओके, नाउ सिग्निफिकेंस ऑफ प्रोटीन बाइंडिंग। प्रोटीन बाइंडिंग में अफेक्ट द एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म एंड एलिमिनेशन।
एब्जॉर्प्शन में सिग्निफिकेंस क्या है प्रोटीन बाइंडिंग का? एज वी नो द कन्वेंशन रूल्स फॉर्म फॉलो द फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स, सो व्हेन देयर इज मोर प्रोटीन बाइंडिंग देन इट डिस्टर्ब द एब्जॉर्प्शन ऑफ ड्रग, एब्जॉर्प्शन इक्विलिब्रियम ऑफ ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन. प्रोटीन बाउंड ड्रग इज पर्टिकुलर डोज इन पर्टिकुलर डोज नॉट क्रॉस द ब्लड ब्रेन बैरियर एंड द प्लेसेंटल बैरियर ग्लोमेरुलस एक्सेट्रा. मेटाबॉलिज प्रोटीन बाइंडिंग डिक्रीज द मेटाबॉलिज्म ऑफ ड्रग एंड इनहेंस द बायोलॉजिकल हाउ. ओनली अनबाउंड ड्रग मे गेट्स मेटाबोलाइज. एलिमिनेशन ओनली अनबाउंड ड्रग इज कैपेबल ऑफ बींग एलिमिनेटेड, दैट्स वाई प्रोटीन बाइंडिंग में प्रिवेंट द एंट्री ऑफ ड्रग टू द मेटाबोलाइजिंग ऑर्गन लाइक लीवर और ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन. लाइक टेट्रासाइक्लिन इज एलिमिनेटेड मेनली बाय द ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन. नेक्स्ट वन इज सिस्टमिक सॉल्युबिलिटी ऑफ द ड्रग. जितनी भी सिस्टमिक सॉल्युबल ब्लड में जितनी प्रेजेंस होगी लाइपोप्रोटीन ड्रग की उतनी उसका एक्शन अच्छा होगा. जैसे कि लाइपोप्रोटीन है वो एक्ट एज अ व्हीकल फॉर हाइड्रोफोबिक ड्रग लाइक स्टेरॉइड्स हेपरिन एक्सेट्रा. ड्रग इंटरैक्शन प्रोटीन बाइंडिंग इनएक्टिवेट्स द ड्रग बिकॉज सफिशियंट कंसेंट्रेशन ऑफ ड्रग कैन नॉट बी बिल्ड अप इन द रिसेप्टर साइट फॉर एक्शन लाइक नेफ्थोक्विनोन. दीज आर द रेफरेंसेस. थैंक यू स्टूडेंट्स.